अच्छा, ये मिक्स पास्ता बन रहा है ना? हाँ जी। मसाला मैगी। मैं आपके जैसा वेंडर पहली बार देख रहा कि जो कह रहा है कि नहीं पसंद आए तो आप पैसा मत दीजिए। नहीं सर, किसी के पैसे खराब जाएं क्यों? अगर आपको पसंद ही नहीं आए तो आपके पैसे वेस्ट है ना। दूसरा वाला बना दो, चटपटी वाला बना दो, जिसमें वो 4 रुपये वो बना दो आप। वाला